जी तो मैं हूँ अपने अगले दोस्त दावते कलाम ते दावते सुखन दोवें देवांगा जनाब अहमद अली कैफ साहब नू क्यों ते गलबात भी करन ते कुछ अपने शेर भी सानू सुना। मेरी कोशिश यही रही है कि जब मैं लाहौर आया तो मेरा ज़्यादातर अदबी हलकों में आना जाना नहीं था, क्योंकि यहाँ पे बहुत काफ़ी सारे सीनियर दोस्त थे, तो ऐसे एक डर होता है हमारे वहाँ पे गांव वगैरह में, उसको थोड़ा हया बोलते हैं कि बड़ों के सामने मतलब जाके बात करना ये सारी बातें। तो जब इन दोस्तों से मिला, उस्ताद नसीर, आसिफ अंसारी जी, नजम साहब, जनाब किबला बज़मी साहब, ये वो दोस्त हैं जिन्होंने हमें अपने बराबर बिठाया और ये कहा कि यहाँ पे कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, हम दोस्त हैं और हमें अदब और शेर के साथ चलना है। तो जब आसिफ अंसारी का मुझे मतलब कल पोस्ट नज़र आई, दोस्तों ने मुझे दावतनामा भेजा, तो मुझे बड़ी मतलब एक हैरान कुन खुशी हुई कि यार चलो साढ़े नाल दे किसी एक दोस्त नू इस लेवल ते लेके जा रहे हैं असी कि जिते असी कदे सोचते सी। मतलब ये है कि जिए नजम या बज़मे यारां विहाड़ी या नजम फेलोज़ या ये जो जितने भी हल्का अहबाब है, ये हमारे कद काट को मज़ीद बड़ा बना रहे हैं, हम इनके मशकूर हैं। और आसिफ अंसारी वो वाहिद बंदा है जिसके साथ बात करते हुए कभी किसी चीज़ की मतलब झिझक नहीं हुई, नहीं तो हर जगह पे कुछ ना कुछ एक बंदा थोड़ा सा डर के बात करता है, कुछ रुक के बात करता है। आसिफ भाई के साथ जो है किसी भी मौजू के ऊपर हम गप लगा सकते हैं, बात कर सकते हैं, ना सिर्फ अपनी ज़ाती ज़िंदगी बल्कि शेर के हवाले से। बहुत सारे लोग शेर के ऊपर बात करते हुए बड़े सेंसिटिव और हसास होते हैं, तो आसिफ अंसारी जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये शेर के ऊपर भी मतलब ज़बरदस्त बात करता है और गायकी के हवाले से उनको काफ़ी सारा इल्म है, तो वो चीज़ें वगैरह बताते रहते हैं और उनकी जो इंतखाब होता है ख़ासकर गानों का या ख़ासकर पंजाबी गानों का, वो बड़ा मज़ेदार होता है। तो मेरी शुभकामनाएँ, मोहब्बतें और दुआएँ सारे आपके लिए हैं। मैं कुछ शेर सुनाने की जसारत करूँगा। क्योंकि साडे हल्के विच काफ़ी सारे दोस्त जिहड़े ने पंजाबी नाल मतलब उन्हों का तलक है और कुछ दिन पहले, क्योंकि कुछ दिन पहले पंजाबी का दिन भी गुजरिया, तो इसलिए मैं कुछ पंजाबी दे शेर सुनाने की कोशिश करूँगा कि मेरे अद्धे पौने साह तेरे, मेरे अद्धे पौने साह तेरे, कुल जात भी तेरी है, मेरे अद्धे पौने साह तेरे, कुल जात भी तेरी है, मैं विच सहरावां रुल गईयां ते रात अंधेरी है, और मैनू सोहनी सस्सी हीर ना आखी आख बस अपनी तू, मेरा चाना रांझा मिर्जा होवे इक मैं लभदी हाँ तू। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं। और पिंड दा वासी तेरे शहर च धक्के खांदा फिरदा हाँ, पिंड दा वासी तेरे शहर च धक्के खांदा फिरदा हाँ, हीरे वर्गा मां दा पुत्तर हंजू बण बण किरदा हाँ, पिंड का वासी तेरे शहर च धक्के खांदा फिरदा हाँ, हीरे वर्गा मां दा पुत्तर हंजू बण बण किरदा हाँ। और एक उर्दू की गजल के, एक बहता पानी ख्वाबों का एक आंख की किस्मत साए हुए, एक बहता पानी ख्वाबों का एक आंख की किस्मत साए हुए, एक नक्श तुम्हारे होंठों का मेरे शेर से हाथ मिलाए हुए, यार क्या कहने हैं। एक बहता सर, एक बहता पानी ख्वाबों का एक आंख की किस्मत साए हुए, एक नक्श तुम्हारे होंठों का मेरे शेर से हाथ मिलाए हुए, वो याद जो सदियों खींच के मैं तेरी सूरत तक कर लाया था सर, वो याद जो सदियों खींच के मैं तेरी फुर्सत तक कर लाया था, मेरी पीठ पे जख्म जुदाई के मेरी आंख में हिजर सजाए, यार वाह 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 वाह, क्या कहने यार। वो ये बहुत अच्छी निभाई है, वाह वाह वो
वो सर सर बहुत मोहब्बत बहुत मोहब्बत सलामत रहे सर। वो याद जो सदियों खींच के मैं तेरी फुर्सत तक कल लाया था, मेरी पीठ पे जख्म जुदाई के, मेरी आंख में हिजर सजाए हुए और शेर के, सर मेरा गांव फूल को तरसे था, मेरा गांव फूल को तरसे था, तेरे शहर गुलाब की नगरी थी। मेरा गांव फूल को तरसे था, तेरे शहर गुलाब की नगरी थे, मुझे हसरत तेरी बाहों की, तेरी चाहत चांद उठाए हुए। और कोई झील थी खेत के पहलू में, कोई झील थी खेत के पहलू में, कोई चिड़िया शजर पे उड़ती हुई, कोई झील थी खेत के पहलू में, कोई चिड़िया शजर पे उड़ती हुई, मेरा कमरा जगह किताबों की, मेरे मंजर सब तनाए हुए। कोई झील थी खेत के पहलू में, कोई चिड़िया शजर पे उड़ती हुई, मेरा कमरा जगह किताबों की, मेरे मंजर सब तनहाए हुए। और शेर सर आपकी तवज्जो चाहिए, तेरे ढलके इन रुखसारों पर, तेरे ढलके इन रुखसारों पर, मेरी उम्र का किस्सा झलके। तेरे ढलके इन रुखसारों पर, तोड़े नहीं ढलके जे, तेरे ढलके इन रुखसारों पर, मेरी उम्र का किस्सा झलके है, कई नक्शे कदम हैं सालों के, इस राह पे आए और जाए हुए। यार वाह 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 वाह, क्या कहने यार। तेरे ढलके इन रुखसारों पर, मेरी उम्र का किस्सा झलके है, कई नक्शे कदम हैं सालों के, इस राह पे आए और जाए हुए। और एक इजाज़त हो तो तीन चार शेर और हैं, अगर इजाज़त हो तो। सावन चेहरा हुस्न की बारिश और आंखें, सावन चेहरा हुस्न की बारिश और आंखें, बादल की तस्वीर बनाए देखूंगा। सावन चेहरा हुस्न की बारिश और आंखें, बादल की तस्वीर बनाए देखूंगा, ख्वाबों का एक खेत सजाया नींदों ने, उसका चेहरा भी उगाए देखूंगा। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं। ख्वाबों का एक खेत सजाया नींदों ने, उसका चेहरा भी उगाए देखूंगा। और नहरों से अखबार तलक वो मंजर में, नहरों से गांव से चले यहाँ पे आके अखबारों में नौकरी की, नहरों से अखबार तलक वो मंजर में, सामने जितनी बार भी आए देखूंगा। और सतलुज आंखें, सतलुज आंखें पाक पतन से गुजरेंगी, सतलुज आंखें पाक पतन से गुजरेंगी, मैं सैलाबी कैंप लगाए देखूंगा। सतलुज आंखें पाक पतन से गुजरेंगी, मैं सैलाबी कैंप लगाए देखूंगा। साडा है ना, सतलुज आंखें पाक पतन से गुजरेंगी, मैं सैलाबी कैंप लगाए देखूंगा। और आखिरी शेर के, नज्मों के गुलदान सजाते देर लगी, नज्मों के गुलदान सजाते देर लगी, उससे बोलो अब वो आए देखो। नजमों, मुझे एक दफा लगा था नजमों कह रहे हैं।